हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल 5G स्टडी में। दोस्तों, राजस्थान एलडीसी रिजल्ट को लेकर बहुत बड़ा अपडेट आया आप लोगों के लिए। बहुत बड़ी खुशखबरी है। आप सभी भाई लोगों का जो इंतजार है वो खत्म हो चुका है, क्योंकि बीएल जाटावत जी है, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है। वो स्टेटमेंट मैं आपको अभी दिखाऊंगा। उस स्टेटमेंट में इन्होंने जो रिजल्ट की डेट है वो बता दी है। तो आप लोगों के लिए बिल्कुल ये ऑथेंटिक न्यूज है, ऑथेंटिक प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। इससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दे, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दे और हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले, साथ में बेल आइकन दबा दे, ताकि जब भी मैं एलडीसी से संबंधित कोई भी अपडेट डालूं आप तक वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में। दोस्तों, मैं आ गया हूं फर्स्ट इंडिया न्यूज राजस्थान के ऑफिशियली ट्विटर अकाउंट पे। ये राजस्थान का नंबर 1 न्यूज चैनल है। यहाँ पे मैं आ चुका हूं। आप यहाँ पे देख सकते हो, ये ट्वीट इन्होंने किया है, एलडीसी परिणाम जल्द होगा जारी। यहाँ पे जो बीएल जाटावत जी है उनका स्टेटमेंट भी आया है। देखो, राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के प्रतिनिधि मंडल ने की मुलाकात। आरएसएस चेयरमैन जो बीएल जी जाटावत जी हैं से की मुलाकात, एलडीसी भर्ती के परिणाम जारी करने की मांग। ठीक है, इस पर जाटावत जी ने कहा है कि 26 जनवरी से पहले एलडीसी 2018 का परिणाम होगा जारी। तो इन्होंने ये डेट बता दी है दोस्तों, 26 जनवरी। ठीक है, इससे पहले पहले आपका रिजल्ट आ जाएगा दोस्तों। ये बिल्कुल ऑफिशियल ही है। फर्स्ट इंडिया न्यूज राजस्थान ऑफिशियली ट्विटर अकाउंट से बता रहा हूं मैं, आप लोगों को खुद भी देख सकते हो आप। इसके अलावा इनका जो दूसरा अपडेट है वो यहाँ पे आप देख सकते हो। मामले में 4 जनवरी को बोर्ड की होगी मीटिंग। इसके बाद टाइपिंग के लिए अभ्यर्थियों को 1 माह का समय मिलेगा। देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप लोगों को 1 माह का समय भी दिया जाएगा रिजल्ट आने के बाद में। 25 से 30 दिन का समय मिलेगा आप सभी लोगों को। यहाँ पे 4 जनवरी को जो बोर्ड की मीटिंग है उसमें निर्णय लिया जाएगा किस तारीख को आपका रिजल्ट डाला जाए। आपको बता दिया है कि 26 जनवरी से पहले आएगा, लेकिन 26 जनवरी से पहले कब आएगा उसकी डेट भी ये है ना, जो 4 जनवरी को आपकी जो बोर्ड की मीटिंग होगी उसमें आपको बता देंगे। तो 4 जनवरी को बोर्ड की मीटिंग का जो भी अपडेट आएगा मैं आप लोगों को बता दूंगा। अपडेट जानने के लिए मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन दबा दे, ताकि मैं जब अपडेट डालूं एलडीसी रिजल्ट को लेकर कोई भी, तो आप तक उसका वीडियो पहुंच जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।